एब्सोल्युटली मैड, मतलब जिसको कहते हैं ना, मैं कहता हूँ पागल बाइक। जो पागल बाइक सुगोमी स्टैंड्स फॉर समथिंग विच इज़ वेरी, इट्स अ बीस्ट। अभी हार्डली 5 months 6 months ओल्ड बाइक है ये। So this is authentic. This is authentic original Arrow का 1 2 3 from here and 4 5 6 7 8। Alright. Arrow फुल सिस्टम लगा हो और उसकी आवाज़ मैं ना सुनाऊँ, वो हो नहीं सकता। Hey, what's up lovely people, welcome back to the channel everyone. I hope you're doing absolutely fine. So दोस्तों, आज मैं एक बार फिर आया हूँ सरस्वती मोटर्स करोल बाग में और आज आपको दिखाऊंगा सुपर बाइक्स का स्टॉक। और ये वीडियो एक बाइक का होगा। जसनीत भाई ने बोला था जोएल भाई आइए, बहुत धमाकेदार बाइक्स आई हैं एंड भाई लोगों को दिखाइए। सो दोस्तों, दिखाते हैं बाइक्स एक एक करके। और जाने से पहले आई वुड रिक्वेस्ट एवरीवन टू सब्सक्राइब टू माय चैनल JD Vlogs Delhi। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा भाई लोगों आपने, तो सब्सक्राइब वाला जो लाल बटन है उसे दबा दीजिए। फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड फेसबुक। सो चलते हैं, मिलवाता हूँ जसनीत भाई से और दिखाते हैं धमाकेदार बाइक्स। मेरे प्यारे भाइयों, आज एक बार फिर मेरे साथ हैं जसनीत भाई। जसनीत भाई कैसे हो आज? As always, we are fantastic. What about you? Absolutely fine। जसनीत भाई में आज एनर्जी भरपूर है क्योंकि आज जोश बहुत है आज भाई के पास। Yes. क्योंकि आज कुछ हट के होने लगा और ये जो चीज़ आज आपको दिखाने वाले हैं, बिल्कुल, दिस थिंग इज एब्सोल्युटली मैड, मतलब जिसको कहते हैं ना, मैं कहता हूँ पागल बाइक। जो पागल बाइक है एंड मोर ओवर दिस बाइक इज, अगर इसकी चेहरा देखोगे, इस बाइक को देखोगे, दिस थिंग डजंट लुक इट्स मेड इन दिस अर्थ। ये एलियन लगती है मेरे को तो, बट दिस थिंग इज स्टूपिड फास्ट एंड दिस थिंग इज एब्सोल्युटली मैड। और एक और हिंट देता हूँ, वैसे दिख रही होगी पीछे आप लोगों को, ये छोटी सी है, इधर से बस ऐसे ऐसे झलक दिख रही होगी आप लोगों को। ये 1000 सीसी के अंदर, मैं कहता हूँ ऐसा रॉकेट, ऐसी बाइक शायद ही किसी ने एक्सपीरियंस करा हो। दिस थिंग इज मैड। इसका नाम है जो जापानीज में, दैट इज सुगोमी। सुगोमी स्टैंड्स फॉर समथिंग विच इज वेरी, इट्स अ बीस्ट, सुगोमी। और इसकी लुक्स भी वैसी ही हैं। लुक्स भी बिल्कुल वैसी है, अनडाउटेडली। सो ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना दोस्तों, और दिखाते लेट्स बिगिन दिस वीडियो। और फॉरवर्ड मत करना, पहले बोल रहा हूँ, वरना बहुत सारी चीजें मिस करोगे। दिखाते हैं। दिस इज 2018, अभी हार्डली 5 months 6 months ओल्ड बाइक है ये। 2018 सितंबर अक्टूबर की है। सबसे पहले सामने से देखो लुक्स, मैंने जैसे आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया, दिस थिंग लुक्स एब्सोल्युटली नेक्स्ट लेवल अमेजिंग। स्टार्टिंग फ्रॉम द फ्रंट, इसके अंदर रेडिएटर ग्रिल्स लगी हुई है। ओके, ये रेडिएटर ग्रिल है। आपको मिलता है क्रैश गार्ड, विच इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग ऑफ ऑल। ओके, जिसके अंदर है एरो का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट। सो दिस इज ऑथेंटिक। दिस इज ऑथेंटिक ओरिजिनल एरो का 1,40,000 रुपीज का एग्जॉस्ट है ये। फुल सिस्टम है। लुक एट द साइज ऑफ दैट पाइप। मैं वही देख रहा हूँ, क्या बात है। हेडर्स का भी आप साइज देखेंगे, इतना मोटा मोटा इसका एक पाइप है, so you can guys can have a clue कि ये कितनी
ये 4 सिलेंडर बाइक है दोस्तों, और कोई एक्सेसरी इसमें लगी हो? नो नथिंग मच। ये दिल्ली रजिस्टर्ड की सिंगल ओनर बाइक, सिर्फ 6500 किलोमीटर चली है, 6500 किलोमीटर डन। दिस थिंग इज मैजिकल। 66 चल गई है। इसके अंदर खास बात ये है, इसके टाकोमीटर में जिसका स्पीड रेव लिमिटर है, दैट इज स्टैंड्स फॉर 1 2 3 फ्रॉम हेयर एंड 4 5 6 7 8। ऑलराइट, अच्छा ये ऐसा बना हुआ स्पीडोमीटर इसका। ओके भाई, व्हाट इज द आस्किंग? The asking price of this bike is 13.5 lakhs. इसका जो बिल है that we have is for 15.5 एंड एक्सेसरीज लगी है इसके अंदर। एरो का एग्जॉस्ट है 1,40,000 रुपये का। छोटी मोटी एक्सेसरीज और है इसके अंदर 15,000 रुपये की। तो लगभग 1.5 लाख का और सामान है, 15.5 लाख का बिल है। 17 लाख रुपए की ये जो बाइक है आपको हमारे यहाँ पे मिल जाएगी ओनली फॉर 13.5 लाख्स। दैट्स इट। इज द प्राइस नेगोशिएबल मेरे भाई? एब्सोल्युटली, मैं उसी बात पे आ रहा था। द प्राइसेस आर नेगोशिएबल। 13.5 मांगते हैं, वो भी नेगोशिएबल है। हार्डली 6 मंथ्स ओल्ड बाइक के अंदर आपको ह्यूज डिस्काउंट मिलता है, जो सिर्फ 6,000 चली है। और इसकी 2 सर्विस भी हो चुकी हैं। पहली सर्विस होती है लगभग 1000 किलोमीटर्स पे, सेकेंड हैपन्स एट द 5000 किलोमीटर इंटरवल। पूरा सर्विस रिकॉर्ड आपको मिलेगा, दूसरी चाबी मिलेगी, ऑथेंटिक बुकलेट्स, इससे वारंटी में भी है तो आपको वारंटी मिलेगी, इंश्योरेंस मिलेगी, 0 डेप्थ के इसके अंदर इंश्योरेंस है, नो क्लेम व्हाटसोएवर। आपको इंश्योरेंस साथ मिलेगी, एवरी लीगल डॉक्यूमेंट आपको इसके साथ मिलेगा। अगर कोई भाई लोग इसको बाहर परचेस करते हैं तो बिल्कुल, अगर आप दिल्ली से बाहर से हो तो आपको हम एनओसी प्रोवाइड करेंगे। ये दिल्ली रजिस्टर्ड बाइक है। आप यूपी से हो, हरियाणा से हो या साउथ इंडिया से कहीं से हो, एनीवेयर इन इंडिया आप जहाँ से भी हो, विल गिव यू द एनओसी। वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। वहाँ पे जाके ट्रांसफर कराना ऑब्वियसली विद द कस्टमर्स एंड वो कस्टमर्स के ऊपर रहेगा। भाई बस इसका थोड़ा सा मेन चीज़ तो वही है, 1000 सीसी के अंदर इनलाइन 4 इंजन के अंदर एरो फुल सिस्टम लगा हो और उसकी आवाज़ मैं ना सुनाऊँ, वो हो नहीं सकता। सो लेट्स डू इट। ओके। आज का वीडियो जो मैंने बनाया है, जहां पे मैंने आपको ये Kawasaki Z1000 दिखाई है, ये वीडियो आपको कैसा लगता है? अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ गिव अ थम्स अप, इसको लाइक करिए, मेरे चैनल जेडी व्लॉग्स दिल्ली को सब्सक्राइब करिए। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब वाला जो लाल बटन नीचे आ रहा होगा उसे दबा दीजिए। फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड फेसबुक। तो दोस्तों जल्द मिलते हैं नए वीडियो के साथ। गॉड ब्लेस यू ऑल गाइस, कीप लविंग एंड सपोर्टिंग मी, टेक केयर, बाय बाय।